नमस्ते बहन और भाइयों, आज हम बनाने वाले हैं फ्रेंच फ्राइज। तो यहाँ हम 3 आलू लेंगे और इसको अच्छे से पील कर लेंगे। और इसको कट कर लेंगे बड़े बड़े स्लाइस में, लॉन्ग लॉन्ग। और इसमें 4 टेबलस्पून कॉर्नफ्लावर डालेंगे और अच्छे से मिक्स कर लेंगे। और हमें इसको दोनों तरफ से डीप फ्राई करना है, मतलब ही गहरा तलना है। और हमारे फ्रेंच फ्राइज को आप गहरे तलते रहो, इससे आपको रात में गहरी नींद आएगी। और इसको हम अच्छे से तलने के बाद टिश्यू पेपर पे निकाल लेंगे। इससे फ्रेंच फ्राइज में फैट कम रहेगा और आप मोटे भी नहीं होगे। और हमारे फ्रेंच फ्राइज बनके रेडी है। और हम इस पे अब थोड़े से ऑरिगेनो या मिक्स हर्ब्स डालेंगे और थोड़ा सा सॉल्ट अकॉर्डिंग टू योर टेस्ट। Hit that like button, share with your friends and family, and subscribe to our channel.